अपने माँ बाप की पहली और आखिरी उम्मीद हूँ मैं। जिंदगी में कुछ तो करके मरना है। जिसने जहाँ तक साथ दिया उसका धन्यवाद। अब आगे का सफर मुझे अकेले तय करना है। अपने माँ बाप की पहली और आखिरी उम्मीद हूँ मैं। जिंदगी में कुछ तो करके मरना है। जिसने जहाँ तक साथ दिया उसका धन्यवाद। अब आगे का सफर मुझे अकेले तय करना है।